गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट लेसन 9 ऑफ योर बुक. द नेम ऑफ द लेसन इज अ स्ट्रेंज केस, एक अद्भुत किस्सा. नाउ दिस इज रिटन बाय रॉबर्ट लुइस स्टीवनसन एंड दिस इज अ पार्ट ऑफ अ स्टोरी. दिस इज नॉट अ कंप्लीट स्टोरी, दिस इज पार्ट ऑफ अ स्टोरी एंड इट इज अडेप्टेड फ्रॉम The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde. So we start this story. In the beginning of the story, we find a clock had struck 12. Someone knocked gently on the door. I went to answer the door myself. There was a small man crouching against the pillars of the portico. So this is a scene of 12 o'clock and someone is knocking at the door, and the writer is saying that he himself went to answer the door. Answer the door means to open the door to the one who was knocking it. And what did he see? That there was a small man crouching against. You can see in the picture how the man is sitting. That is called crouching. Against the pillars, pillars means khambe, of the portico. Portico is the entrance of the house, which is raised a little higher. Have you come from Dr. Jekyll's? I asked. Means the owner of the house asked to the man, small man, that have you come from Dr. Jekyll's? क्या आप डॉक्टर जेकिल्स के यहाँ से आए हैं? यस, ही रिप्लाइड. व्हेन आई टोल्ड हिम टू एंटर, ही थ्रू अ ग्लांस एट द स्क्वायर एज इफ ही वर सर्चिंग फॉर समथिंग. उसने कहा हाँ, मैं डॉक्टर जेकिल के यहाँ से आया हूँ. तो जिसका घर था उन्होंने उससे एंटर करने को कहा, अंदर आने को कहा. तो ही थ्रू अ ग्लांस. थ्रू अ ग्लांस मीन्स चारों तरफ नज़र डालना. At the square means as he entered the house. When I told him to enter, he threw a glance at the square as if he was searching for something. अंदर आते आते उसने बाहर के चौराहे की तरफ एक बार नज़र डाला, as if he was searching for something, looking for something. And what did he see? He saw a policeman there. And when he saw the policeman, what did the visitor do? He started and made a great haste. Made a greater haste means हड़बड़ा कर जल्दी से अंदर आ गया. Haste means in hurry. This person was dressed in a fashion that would have made an ordinary person laughable. इस person ने एक ऐसी dress पहन रखी थी जो अगर किसी ordinary man ने पहन रखी होती तो सब उस पर हंस रहे होते. His clothes, that is to say, although they were of rich and sober fabric, were enormously large for him in every measurement. The clothes that he was wearing was very big for him. Usne bahut hi bade kapde pehen rakhe the. The clothes were not bad. The clothes were made up of very good fabric, very sober fabric. Bahut hi acche kapde ke bane hue the uski dress. But they were enormously large. Enormously large means very big for him in every measurement. हर तरफ से बड़े थे, ढीले भी थे, लंबे भी थे, हर तरह से बड़े थे. द ट्राउजर्स हंग ऑन हिज लेग्स एंड वर रोल्ड अप टू कीप देम फ्रॉम द ग्राउंड. द वेस्ट ऑफ द कोट रीच्ड बिलो हिज हॉन्चेस एंड द कॉलर स्प्रॉल्ड वाइड अपॉन हिज शोल्डर्स. यानी कि जो उसके ट्राउजर्स वर वेरी लॉन्ग, सो ही हैड टू रोल हिम सो दैट ही डिड नॉट गो बिलो हिज लेग. And his coat was also very long. It reached up till his knees. And the collar was also sprawled over his shoulders. The collar was spreading up till his shoulders. I made these observations in a few seconds. My visitor wore a serious expression on his face and looked agitated. Have you got it? He cried. So within some seconds, the man of the house had observed all these things. And the visitor was very agitated, means very much in hurry, in excitement.
ही वॉज वेरी एक्साइटेड टू गेट समथिंग. वो कुछ लेने आया था यहाँ, डॉक्टर जेकिल ने इसे सेंड किया था. एंड ही आस्क्ड लाउडली, हैव यू गॉट इट, क्या है आपके पास वो, हैव यू गॉट इट. एंड सो लाइवली वॉज हिज इम्पेशेंस दैट ही इवन लेड हिज हैंड अपॉन माई आर्म एंड शुक मी. द विजिटर ने इसके कंधे पर हाथ रखकर हिलाते हुए पूछा कि है तुम्हारे पास. एन आईसी पैंग रश्ड अलोंग माई ब्लड. आईसी पैंग रश्ड मीन्स बहुत ही डर गया वो. आई पुट हिम बैक, और मैंने उसे पीछे कर दिया. ओके, द राइटर डर गया और उसे पीछे सरका दिया उसने. कम सर, आई सेड, यू फॉरगेट दैट यू हैव स्टिल नॉट बीन इंट्रोड्यूस्ड टू मी प्रॉपरली, बी सीटेड इफ यू प्लीज. And I showed him an example by sitting down in my seat as calmly as I did while seeing a patient. But my manners were affected by the lateness of the hour, the nature of the job in hand, and the horror I had from having such a visitor. The person of the house said that to the visitor, ki abhi aapki introduction bhi theek se nahi hui hai mujhse. So let us sit down first, let us get seated first, calmly, शांति से बैठते हैं और फिर आप पहले अपना इंट्रोडक्शन दीजिए अच्छे से, after that we will talk about it. I beg your pardon, Dr. Lanyon, he cried, he replied civilly enough. What you say is correct, I am too impatient to be polite. That means जिसका घर था वो कौन से पर्सन थे. He was a doctor. His name was Dr. Lanyon. I beg your pardon. यानी विजिटर ने डॉक्टर लैनियन से माफ़ी मांगी कि मैं बहुत impatient हो रहा हूँ, यानी अधीर हो रहा हूँ. I don't have any patience. I know I cannot be very polite now because I am in hurry. मैं बहुत जल्दी में हूँ. Your colleague Dr. Henry Jekyll insisted me to come here on a very urgent business, and I understood. He paused and put his hand to his throat, and I could see, in spite of his calm manner, that he was struggling against a panic attack. Ab jo visitor tha वो अपनी इंट्रोडक्शन देने की कोशिश कर रहा था कि डॉक्टर जेकिल, हेनरी जेकिल, जो आपके कलीग हैं यानी आपके साथ काम करते हैं, उन्होंने मुझे आपके पास एक अर्जेंट बिजनेस यानी एक ज़रूरी काम से भेजा है. और तब जो ये जिनका घर था डॉक्टर लैनियन, वो उसे ध्यान से देख रहे थे और समझ पा रहे थे कि कितनी भी कामली शांति से बैठने की वो कोशिश कर रहा हो, बट वो अपने पैनिक अटैक यानी अपने डर के अटैक को रोक नहीं पा रहा था. वो बहुत अंदर अंदर डर रहा था, इसलिए वो अपने थ्रोट पे हाथ लगा रहा था. जब आप बहुत डरे हुए होते हैं तो आपके थ्रोट से आवाज़ नहीं निकल पाती है, बहुत मुश्किल से आप बोल पाते हैं. ही रिज्यूम्ड, रिज्यूम्ड मीन्स जहाँ उसने स्टॉप किया था बोलते बोलते, अपने थ्रोट पे हाथ लगाया था, वहीं से उसने फिर से स्टार्ट किया. आई अंडरस्टूड अ ड्रॉर, but here I took pity on my visitor. There it is, sir, I said, pointing to the drawer where it lay on the floor behind a table and still covered with the sheet. He sprang to it, then paused and laid his hand upon his heart. I could hear his teeth grate. His face was so ghastly to see that I grew alarmed for his life. Calm down, I said. यानी वो किसी ड्रॉअर को ढूंढ रहा था. जैसे ही उसने ड्रॉअर के बारे में कहा, वैसे ही डॉक्टर लैनियन ने जल्दी से उसे ड्रॉअर की तरफ इशारा किया, पॉइंटिंग टू द ड्रॉअर. इट वॉज बिहाइंड अ टेबल एंड इट वॉज कवर्ड विद अ शीट. ही स्प्रैंग टू इट, स्प्रैंग टू इट मीन्स जो विजिटर था वो स्प्रैंग यानी उछलते हुए उस जल्दी से उस ड्रॉअर के पास पहुँचा, और वहाँ जाकर उसने अपने हार्ट पर हाथ रख लिया. उसके जो टीथ थे वो ग्रेट कर रहे थे यानी कटकटा रहे थे. It was making loud noise with fear. He was very ghastly, बहुत डरा हुआ था वो. और ये देख करके डॉक्टर लैनियन भी डर गए और उन्होंने उनसे कहा, थोड़ा शांत रहो, calm down. He passed a dreadful smile at me and plucked away the sheet.
विजिटर ने डॉक्टर लैनियन को एक ड्रेडफुल स्माइल यानी एक अलग सा ही डरावना सा स्माइल देखते हुए जल्दी से शीट को हटाया। एट द साइट ऑफ द कंटेंट्स ही अटर्ड वन लाउड सॉब ऑफ रिलीफ। और जब शीट हटाकर उसने देखा ड्रॉर में क्या सामान है तो उसने एक शांति की रिलीफ की आह भरी, अ लाउड सॉब। एंड द नेक्स्ट मोमेंट इन अ वॉइस दैट वॉज ऑलरेडी फेयरली वेल अंडर कंट्रोल ही आस्क्ड, हैव यू गॉट अ ग्लास ट्यूब। आई रोज फ्रॉम माई प्लेस एंड गेव हिम वॉट ही आस्क्ड फॉर। वॉट वॉज केप्ट देयर आफ्टर सीइंग दिस ही आस्क्ड, द विजिटर आस्क्ड डॉक्टर लैनियन टू गिव हिम अ ग्लास ट्यूब। डॉक्टर लैनियन rose from means get got up from his place and gave the glass tube to him. He smiled and thanked me, measured out some red tincture and added one of the powders to it. The mixture, which was at first reddish in color, began as the crystals melted to brighten in color and to throw off some small fumes of vapor. Means a glass tube is used for doing some experiments. This you see in chemistry lab, glass tubes are there. This man started one experiment. He put some red powder in it and some tincture in it, and the mixture became reddish in color first. Then the crystals, yani jo pehle kuch crystals, kuch dane usme dale the, usne wo melt hone lage aur color bright hone laga aur dheere dheere usme se fumes of vapor nikalne lage. Suddenly and at the same moment the boiling stopped and the compound changed to a dark purple. So now inside the glass tube the color of the object changed from red to dark purple, which faded again more slowly to a watery green. My visitor, who had watched these transformations with a keen eye, smiled and set down the glass upon the table. And then he put the glass to his lips and drank in one gulp. जो वो form कर रहा था red, then it turned purple, then it turned into green color, and then the visitor kept it on the table, and then he smiled, and then what did he do? He drank what was there in the glass tube in one gulp, यानी एक ही घूंट में पी गया. A cry followed. एक चीखने की आवाज़ आई. He reeled, staggered, clutched the table and held on, staring with eyes wide open, gasping with open mouth. And as I looked, there came, I thought, a change. और फिर विजिटर में अलग अलग से चेंजेस आने लगे. उसने टेबल को तेज से पकड़ लिया, उसकी आईज़ बड़ी बड़ी हो गई, वो मुंह खोलकर सांस लेने लगा और अचानक से एक चेंज आया. ही सीम्ड टू स्वेल, ऐसा लगा जैसे वो स्वेल हो रहा है, फूल रहा है. जो स्मॉल मैन वॉज स्वेलिंग. हिज फेस बिकेम सडनली ब्लैक एंड द फीचर्स सीम्ड टू मेल्ट एंड चेंज. यानी पूरा जो वो पर्सन था वो चेंज होने लगा अचानक से. एंड द नेक्स्ट मोमेंट आई हैड स्प्रंग टू माई फीट एंड लिफ्ट बैक अगेंस्ट द वॉल, माई आर्म्स रेज्ड टू कवर मी फ्रॉम द मॉन्स्ट्रस इमेज. डॉक्टर लैनियन भी इस चेंज को देखकर बहुत ही घबरा गए और वो अपने पैरों पे उछलकर खड़े हो गए और अपने आप को दीवार के सहारे से उन्होंने अपने हाथों से अपने फेस को छुपा लिया कि क्या हो रहा है. एक मॉन्स्ट्रस इमेज यानी एक हॉरिबल दिखने वाला बड़ा सा आदमी उसके आगे खड़ा था. आई वॉज इन टेरर, ओ गॉड, आई स्क्रीम्ड एंड ओ गॉड अगेन एंड अगेन. एंड देयर बिफोर माई आईज, पेल एंड शेकन लाइक ए मैन रिस्टोर्ड फ्रॉम डेथ, स्टूड हेनरी जेकिल हिमसेल्फ, द मैन हंटेड फॉर इन एवरी कॉर्नर ऑफ द लैंड एज अ मर्डरर. और क्या हुआ, उसकी आंखों के आगे कौन खड़ा था? खुद हेनरी जेकिल उसके आगे खड़े थे. एंड हाउ ही वॉज लुकिंग, ही वॉज लुकिंग पेल एंड शेकन
आई वॉज इन टेरर, बहुत ही डर गया राइटर। ओ गॉड कहकर चिल्लाने लगा अगेन एंड अगेन। फॉर देयर बिफोर माई आईज पेल एंड शेकन, याद इनकी आँखें इस तरह से घबरा गई थी जैसे कि कोई डेड मैन को जिंदा होते उसने देख लिया हो, इस तरह से वो घबरा गया था। क्योंकि कौन खड़ा था उसके आगे? हेनरी जेकिल साइंटिस्ट, वो खुद खड़े थे उसके आगे, जिसे मैन हंटेड फॉर, यानी जिसे पूरे वर्ल्ड में ढूंढा जा रहा था इन एवरी कॉर्नर ऑफ द लैंड एज अ मर्डरर। हेनरी जेकिल मर्डरर थे और उन्हें हर जगह ढूंढा जा रहा था और उन्होंने अपने आप को इस तरह से छुपा रखा था, अपना भेस पूरा बदल कर अपने आप को छुपा रखा था और सिर्फ वो केमिकल पीने पर ही वो अपने असली रूप में वापस आ गए। दिस इज़ अ वेरी स्ट्रेंज स्टोरी एंड इंटरेस्टिंग वन ऑल्सो, सो रीड दिस स्टोरी आफ्टर योर एग्जाम्स आर ओवर।